नमस्ते, मैं बीना। वेलकम टू माय चैनल बी सिंपल। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि हम घर पे ही कोल्ड और कफ को कैसे ठीक कर सकते हैं विथ नेचुरल रेमेडी से, विदाउट टेकिंग एनी काइंड ऑफ मेडिसिन। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। Today I'll share 5 remedies. Remedy number 1, स्टीमिंग। स्टीमिंग हमको कैसे करना है? एक बड़ा सा पतीला ले ले, उसको पानी से भर ले। पानी से भरने के बाद उस पानी को अच्छे से उबाल ले। अब एक कंफर्टेबल पोजीशन पे बैठ जाए। उसके बाद अपने नाक पे विक्स लगा ले। अभी एक बड़ा सा कपड़ा लेके अपने मुंह को पूरा ढक ले। स्टीमिंग लेते टाइम हमें 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात, फर्स्ट राउंड में हमें नाक से ब्रीद इन करना है और मुंह से ब्रीद आउट करना है, और ये प्रोसेस हम 10 टाइम्स रिपीट करेंगे। इन सेकेंड स्टेप हमें मुंह से ब्रीद इन करना है और नाक से ब्रीद आउट करें। ये स्टेप भी हम 10 टाइम्स रिपीट करेंगे। तो ये पूरा प्रोसेस कंप्लीट होने के लिए 10 मिनट्स लगेंगे। रेमेडी नंबर 2, गार्लिक चेर। ये प्रोसेस करने के लिए हमें 8 to 9 गार्लिक क्लव्स चाहिएंगे। ये क्लव्स को आप एक धागे में बांध दो। वो धागे को नेकलेस की तरह अपने गले में लगा लो। रेमेडी नंबर 3, ड्रिंक प्लेंटी ऑफ फ्लूइड्स। अभी प्लेंटी ऑफ फ्लूइड्स में हमें ल्यूकवार्म वाटर ज़्यादा से ज़्यादा पीना है। और ल्यूकवार्म वाटर कैसे पीना है? सिप सिप करते हुए, जैसे कि हम चाय की चुस्कियाँ लगाते हैं, उसी तरह हमें पानी को भी सिप सिप करते हुए पूरा दिन एक एक गिलास पीना है। रेमेडी नंबर 4, स्मेलिंग एसेंशियल ऑयल्स। अब इसके लिए हमें प्योर नीलगिरी ऑयल चाहिए। जब भी आपको लगे कि मेरा नाक पूरी तरह से ब्लॉक हो रहा है बिकॉज ऑफ कोल्ड एंड कफ, तभी आप एक बड़ा सा हैंकरचीफ ले लें और उसमें ऐड 2 to 3 ड्रॉप्स ऑफ नीलगिरी ऑयल। उसके बाद उसको फ्यू सेकेंड्स के लिए स्मेल कर लें। ये प्रोसेस आप दिन में 4 से 5 बार कर सकते हैं। रेमेडी नंबर 5, इसमें हमें हनी और हल्दी लेना है। 1 चम्मच हनी और आधा चम्मच हल्दी लेके अच्छे से एक बाउल में मिला ले। उसके बाद सोने से पहले उसको खा ले। खाने के बाद एक चीज़ ध्यान रखें कि उसके बाद हमें कुछ भी नहीं खाना है और कुछ भी नहीं पीना है, नॉट इवन वाटर। सो दिस वॉज द 5 रेमेडीज़ जो मैंने आपके साथ शेयर किया, और ये सुपर डुपर बेस्ट नेचुरल रेमेडीज़ है आपके कोल्ड एंड कफ को हील करने के लिए। सो प्लीज़ ट्राई इट। थैंक यू फॉर वॉचिंग।